ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में पानी स्लो आने की वजह देखें, मैं आपको बता देता हूँ। पानी तभी स्लो आएगा जब इसका जहाँ पर आप पाइप लगाते हैं वहाँ पर फ़िल्टर होता है। फ़िल्टर अगर चोक हो गया होगा, आप उसको पाइप को खोल के फ़िल्टर चेक करें, उसको साफ़ करके लगा लें तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि अक्सर लोग वो फ़िल्टर साफ़ ही नहीं करते। मैं आपको देखो ये ऊपर दिखा रहा हूँ ना, ये वाला फ़िल्टर है। अगर आपका यही फ़िल्टर जो है ख़राब है या चोक हो गया है या बिल्कुल इसमें से पानी नहीं गुजर सकता हो, क्योंकि पानी जो नल से आ रहा होता है उसमें गंदगी बहुत होती है, कचरा होता है, वो यहाँ रुक जाता है, इस वजह से पानी स्लो आता है। ठीक है, थैंक यू।